आजकल ये वाले स्टैंड थोड़े ट्रेंड में हैं, क्योंकि अक्सर लोग बाथरूम में टॉवल वावल इधर उधर टांगते थे, पर उन्हें टांगने का अब मसीहा मिल गया है। नेक्स्ट, ये हैंडी वॉशिंग मशीन पर भी काफी लोग फिदा हैं, क्योंकि ये बाल्टी में सेट होकर बटन ऑन करने पर घूम घूम कर बिल्कुल बड़ी वाली मशीन की तरह ही कपड़े चमका डालती है। नेक्स्ट, ये है वॉशिंग मशीन ग्रिपर। इनको अपनी वॉशिंग मशीन के नीचे फिट कर देना है, ताकि किसी के बाप की भी हिम्मत ना पड़े इसे हिलाने की। अगर आपको भी इनमें से कोई भी टूल अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक कर देना।